सबवे सफर गेम तो सबको पता होगी, लेकिन क्या आपको पता है कि ये गेम एक रियल लाइफ इंसिडेंट पे बेस्ड है। एक लड़का था जेक, जिसे सबवे ट्रैक पर स्केटबोर्डिंग करना बहुत ज्यादा पसंद था। एक दिन उसके पीछे पुलिस पड़ जाती है और जेक ट्रेन से बच नहीं पाता है। उसका एक्सीडेंट हो जाता है और वो अपनी जान गंवा देता है। जेक को याद रखने के लिए उसके पापा एक गेम बनाते हैं, जी हाँ, सबवे सफर। ये सिर्फ एक गेम ही नहीं, बल्कि जेक और स्केटबोर्डिंग के प्रति जो प्यार था उसे याद रखने का एक जरिया था। और यही रीजन है कि इस गेम में जब तुम स्केटबोर्ड सेलेक्ट करते हो तो वो तुम्हें एक सेकंड चांस देता है। ये सब तो ठीक है, लेकिन एक सवाल है कि जो पुलिस वाला उसके पीछे पड़ा था, क्या वो उसकी जान बचाने की कोशिश कर रहा था?